नमस्कार सभी साथियों को। मैं आज एक छोटी सी कविता के माध्यम से ये बताना चाहूँगा कि एक पिता अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए क्या क्या त्याग करता है, कितना संघर्ष करता है कि मेरा बेटा पढ़े और आगे बढ़े, अपने जीवन में अपने लक्ष्यों को पाने के लिए, अपने सेहत को बनाने के लिए क्या क्या करे। एक पिता अपनी ज़िंदगी के सारे अनुभव बताता है। इस कविता के माध्यम से मैं आप सभी को एक छोटा सा चित्रण दिखाना चाहूँगा। चलते हैं कविता की तरफ। रोज़ सुबह ही बड़े प्यार से सबको जगाते बाबूजी, रोज़ सुबह ही बड़े प्यार से सबको जगाते बाबूजी, सूर्य निकलने तक हम सबको रोज़ भगाते बाबूजी। कहते सुबह टहलने से सेहत बेहतर सी रहती है, खाली पेट पानी पीने से सारी बीमारी भगती है, थोड़ा कसरत कर लेने से शरीर में ताकत आती है और योगा करने से शरीर में स्फूर्ति बढ़ जाती है। इतना सब कुछ करने पर फिर चना खिलवाते बाबूजी, इतना सब कुछ करने पर फिर चना खिलवाते बाबूजी, फिर सबको अपने पास बुलाकर अपना अनुभव बतलाते बाबूजी। कहते जब भी बैठो तो रीढ़ की हड्डी सीधी हो, कहते जब भी बैठो तो रीढ़ की हड्डी सीधी हो, ऐसी मिठाई ना चखो कभी जो हद से ज़्यादा मीठी हो। एक दूसरे से प्रश्न पूछने से बुद्धि विकसित होती है और तर्क की शक्ति भी इससे और निखरती है। अपने जीवन की सारी शिक्षा, हाँ अपने जीवन की सारी शिक्षा हर दिन समझाते बाबूजी, बड़ों का आदर और कर्म ही पूजा यही बताते बाबूजी, बड़ों का आदर और कर्म ही पूजा यही बताते बाबूजी। कभी कोई ऐसी बात न बोलो जिससे खट्टासें आए, कभी किसी से कोई ऐसी बात न बोलो जिससे खट्टासें आए। कहते कोई ऐसा काम ना करो कि जिससे दूरी बढ़ जाए, हाथ मिलाओ कदम बढ़ाओ और हर बाधाएं पार करो, हाथ मिलाओ कदम बढ़ाओ और हर बाधाएं पार करो, मनचाही मंजिल भी पा जाओ पर तनिक न तुम अभिमान करो, हाँ तनिक न तुम अभिमान करो। हर गलती करने से पहले ही हम सबको बचाते बाबूजी, पूरी मेहनत सारी दौलत हम सब पर न्यौछावर कर जाते बाबूजी। पिछले कई जन्मों के पुण्य से ही ऐसा होता है, पिछले जन्मों के पुण्य से ही ऐसा होता है, पुत्र पर अपना सब कुछ लुटाने को एक पिता तैयार जब होता है। एक पिता के कर्ज को, एक पिता के कर्ज को बेटा ना चुका सकता कभी, एक पिता के कर्ज को बेटा ना चुका सकता कभी, पुत्र का बस यह कर्तव्य है कि घर को न बिखरने दे कभी, पुत्र का बस यह कर्तव्य है घर को बिखरने न दे कभी, घर को न बिखरने दे कभी, घर को न बिखरने दे कभी।